भले देर से बनो, लेकिन अपनी जिंदगी में जरूर कुछ बनो, क्योंकि ये दुनिया आपके हालचाल नहीं पूछती, आपकी हैसियत पूछती है, आपकी औकात पूछती है। तुम्हारे लिए इस दुनिया में रिश्ते नाते कुछ नहीं है जब तक तुम कुछ नहीं हो। जिस दिन तुम मेहनत करके कुछ बनोगे, इस दुनिया में तुम्हारे लिए रिश्ते नाते दोस्त सब बन जाएंगे। इस दुनिया के आगे रोने से कुछ नहीं होगा। तुम्हारा